إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نون والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون وإن لك لأجرا غير ممنون وإنك لعلى خلق عظيم وأحسن منك لم تر قط عيني وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء. تمام تعریفیں اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہیں اور بے شمار درود و سلام نازل ہوں اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ پر اور آپ کے آل و اصحاب پر اور آپ کے متبعین پر. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں فرمایا نون والقلم وما يسطرون, قسم ہے قلم کی اور اس کی جو کچھ وہ لکھتا ہے. آپ اپنے رب کے فضل سے دیوانے نہیں ہیں. ما انت بنعمت ربک بمجنون, اور بے شک آپ کے لیے بے انتہا اجر ہے, اور بے شک آپ تو بہت بڑے عمدہ اخلاق پر فائز ہیں. یہ آیات رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں نازل ہوئیں. آپ کے مرتبے اور مقام کو ان آیات میں بیان کیا گیا ہے. اللہ رب العالمین نے قلم کی قسم کھا کر بیان کیا ہے اور یہ بتایا ہے کہ جو لوگ اس غلط فہمی کا شکار ہیں کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجنو ہیں یا دیوانے ہیں نعوذ باللہ, وہ اپنی غلط فہمی کو دور کر لیں. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دیوانے اور مجنو نہیں ہیں, اور اللہ رب العالمین نے اپنے نبی کے لیے بڑا اجر رکھا ہوا ہے, اور نبی کا وہ مقام ہے کہ وہ اخلاق کے سب سے عمدہ مقام پر فائز ہیں. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام, آپ کی عظمت, آپ کی شان ان آیات میں بیان کی گئی ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اتنی ارفع و اعلیٰ ہے کہ دنیا کی کوئی بھی طاقت کسی بھی طرح کا اعتراض کرے یا کسی بھی طرح کی تنقید کرے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سب سے بالا ہیں, سب سے برتر ہیں. قیامت تک آپ کے مقام کو کوئی حاصل نہیں کر سکتا ہے. عربی کے ایک شاعر نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں کچھ اشعار کہے تھے. وَأَحْسَنَ مِنْكَ لَمْ تَرَقَتْ عَيْنِي, اور آپ کی ذات اقدس سے زیادہ حسین میری نگاہ نے کسی کو نہیں دیکھا. وَأَجْمَلَ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ, اور آپ سے زیادہ حسن و جمال والا کبھی کسی ماں نے پیدا ہی نہیں کیا ہے. خُلِقْتَ مُبَرَّأً مِنْ كُلِّ عَيْبٍ, اور آپ ہر قسم کے عیب سے پاک ہیں, ہر قسم کے عیب سے پاک صاف پیدا کیے گئے ہیں.
کَأَنَّكَ قَدْ خُلِقْتَ كَمَا تَشَاءُ، یعنی آپ کی ذات اقدس کو آپ کے منشا کے عین مطابق پیدا کیا گیا ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں یہ اشعار بہت معروف ہیں، بہت مشہور ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جیسا، یعنی نہ تو آپ کی شکل و صورت، نہ آپ کے اخلاق، نہ آپ کی تعلیمات، نہ آپ کا کی سیرت اور نہ آپ کی اخلاق جیسا کوئی بھی انسان نہیں ہے اور قیامت تک نہیں آئے گا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو بہت سی ہدایات اور تعلیمات ارشاد فرمائی، ایک بہترین معاشرے کی تشکیل فرمائی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے معاشرے میں، سماج میں رہنے سہنے کے سلیقے اور اصول بیان کیے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خاندان میں کس طرح سے زندگی گزاری جائے اور خاندان والوں کے ایک دوسرے پر کس انداز میں حقوق ہیں ان کو بیان کیا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو دین لے کر آئے، اس دین میں پڑوسیوں کے حقوق بیان کیے گئے ہیں، اس دین میں انسانوں کے انسانوں پر حقوق بیان کیے گئے ہیں، اس دین میں مسلمانوں کے مسلمانوں پر حقوق بیان کیے گئے ہیں۔ وہ دین جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے، اس میں غیر مسلموں کے مسلمانوں پر کیا حقوق ہیں ان کو بیان کیا گیا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو تعلیمات دے کر گئے ہیں، ان تعلیمات میں ماں باپ کے مقام کو بیان کیا گیا ہے، ان تعلیمات میں اولاد کے حقوق کو بیان کیا گیا ہے، ان تعلیمات میں رشتہ داروں کے حقوق اور ان کے مقام کو بیان کیا گیا ہے۔ اس لیے آپ دیکھیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو، آپ کی ہدایات کو، آپ کے ارشادات کو، کہ انسانوں کو انسان بن کر رہنے کی تعلیم آپ نے دی ہے، انسانوں میں اخلاق عالیہ پیدا کرنے کی صفات، اصول آپ نے بیان کیے ہیں، انسانوں کے اندر وہ اعلیٰ ترین صفات پیدا کرنے کے اصول بتائے ہیں، ضابطے بتائے ہیں، طریقے بتائے ہیں جو آج تک کسی نے نہیں بتائے۔ تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے ایک ایک نقطے پر، ایک ایک بات پر اور ایک ایک لفظ پر ہم غور کریں اور اپنی زندگیوں کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات و ارشادات کی روشنی میں گزارنے کی کوشش کریں، تو میرے بھائیوں، ہمارا معاشرہ، ہمارا سماج ایک بہترین معاشرہ بن سکتا ہے، ایک بہترین سماج بن سکتا ہے، ہمارا گھرانہ بہترین گھرانہ بن سکتا ہے، ہمارا خاندان بہترین خاندان بن سکتا ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو تعلیمات دی ہیں، ان کی روشنی میں اگر ہم زندگی گزاریں تو آپس کی نفرتیں ختم ہو سکتی ہیں، ظلم و زیادتی ختم ہو سکتی ہے، ایک دوسرے کے ساتھ رحم و کرم کا معاملہ ہم لوگ کریں گے، جھوٹ ختم ہو جائے گا، غیبت ختم ہو جائے گی، چغلی ختم ہو جائے گی، اور سماج میں پھیلی ہوئی جو برائیاں ہیں ان کا قلاقمہ ہو جائے گا۔ تو میرے بھائیوں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ اعلیٰ ترین تعلیمات جو آپ نے بیان فرمائی ہیں، ارشاد فرمائی ہیں، احادیث میں موجود ہیں، کتاب اللہ میں موجود ہیں، ہم ان کو اپنے سامنے رکھیں۔ اماں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے پوچھا گیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کیا ہیں، آپ کی سیرت کیا ہے، آپ کا کردار کیا ہے؟ فرماتی ہیں کان خلقہ القرآن، کیا تم نے قرآن نہیں پڑھا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تمام اخلاق کو اللہ نے قرآن کریم میں بیان کر دیا ہے۔ تو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام وہ مقام ہے کہ جو دوسرا کوئی بھی حاصل نہیں کر سکتا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر، آپ کا کہ جو کلمہ آپ دے کر گئے ہیں، جو ذکر آپ نے بتایا ہے، وہ ساری دنیا میں بلند ہوتا ہے۔ محمد الرسول اللہ، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اعلان ساری دنیا میں ہو رہا ہے اور قیامت تک ہوتا رہے گا۔ ہر ملک میں اشہد ان محمد الرسول اللہ کی صدائیں بلند ہو رہی ہیں۔ کوئی ملک دیکھ لیجئے، کمیونسٹوں کے ممالک دیکھ لیجئے، عیسائیوں کے ممالک دیکھ لیجئے، غیر مسلموں کے ممالک دیکھ لیجئے، کوئی سا ملک ہو دنیا کا، ہر ملک میں صبح سے لے کر رات تک 5 وقت
अशहदु अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह की सदा बुलंद होती है। तो जितना जिक्र मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का होता है किसी दूसरे का नहीं होता। आपकी रिसालत का ऐलान होता है, रिसालत का आम ऐलान होता है, मसाजिद के मीनारे पुकारते हैं अशहदु अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह। तो मेरे भाइयों, हमारे नबी मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकाम, आपकी रिफात, आपका दर्जा, आपका मर्तबा सबसे बुलंद है। अल्लाह ताला के बाद आप ही का मकाम है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हिदायत दी हैं, जो इरशादात फरमाए हैं, हम उन्हें अपने सामने रखें और उनकी रोशनी में ज़िंदगी गुजारने की कोशिश करें। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं, आका और खादिम के मामलात कैसे होने चाहिए। एक शख्स के पास कुछ खादिम हैं, कुछ मुलाजिम हैं, तो उसका अपने मुलाजिमों से कैसा बर्ताव होना चाहिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने समाज के इस सबसे कमज़ोर तबके को भी इज़्ज़त दी है, मकाम दिया है और उसकी तकरीम व ताज़ीम की तालीम दी है। हज़रत अनस बयान करते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खादिम रहे, 10 बरस तक आपकी खिदमत करते रहे। फरमाते हैं, काला खदिमतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 10 सिनीन फमा काला ली उफ़िन वला लिमा सनाता वला अल्ला सनाता, रवाहुल बुखारी। सही बुखारी में 6038 नंबर पर यह हदीस है। फरमा भी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत की है, 10 बरस तक आपकी खिदमत में रहा हूँ, आपने कभी मुझे डांटा नहीं, फटकारा नहीं, उफ तक नहीं कहा, और न कभी ये कहा कि फ़लाँ काम क्यों किया और फ़लाँ काम क्यों नहीं किया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक आलिया और खादिमों के साथ हुस्न सलूक का पता चलता है कि आप अपने खादिमों के साथ कितना नरम रवैया इख्तियार फरमाते थे और किस अंदाज़ में उनके इज़्ज़त नफ्स का ख्याल रखते थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बुरे लोगों की भी तकरीम की, बुरे लोगों से भी नरमी से गुफ्तगू की। एक हदीस है सही बुखारी में 6054 नंबर पर, अम्मा आयशा रदियल्लाहु ताला अन्हा उसकी राविया हैं, फरमाती हैं, अखबरतु कालत इस्तअज़न रजुलुन अला रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़क़ाला इज़नूली बिस अहु अखुल आशीरा अब इब्नुल आशीरा फलम्मा दखलल आन लहुल कलाम कुलतु या रसूलल्लाह قلت الذي قلت ثم علمت له الكلام قال اي عائشه ان شر الناس من تركه الناس او دعاه الناس اتقاه فحشه। फरमाती हैं कि एक शख्स ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से घर में आने की इजाज़त चाही, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इजाज़त दी और फरमाया ये अपने ख़ानदान का सबसे बुरा आदमी है, अपने ख़ानदान का सबसे बुरा शख्स है, उसे अपने पास आने की इजाज़त दी और नहायत नरमी के साथ उससे गुफ्तगू फरमाई। जब वो शख्स आपकी खिदमत से वापस हो गया तो अम्मा आयशा ने पूछा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने तो फरमाया था कि ये बहुत बुरा शख्स है, अपने ख़ानदान का बुरा आदमी है, लेकिन आपने तो बड़ी नरमी से इससे गुफ्तगू की है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि हाँ, लोगों का हाल ये है कि लोग ऐसे शख्स को छोड़ देते हैं, ऐसे शख्स को इग्नोर कर देते हैं जो बदकलाम होता है, जो बदतहजीब होता है, जो बदअखलाक होता है, लोग उसे अपने करीब नहीं बिठाते। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको अपने पास बिठाया, नरमी से गुफ्तगू की। तो ये तरबियत का अंदाज़ है, इस्लाह का अंदाज़ था कि ऐसा शख्स जो अपने ख़ानदान का सबसे बुरा आदमी है उसको भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने पास बिठाया और यकीनन कुछ न कुछ नसीहतें आपने फरमाई होंगी। इसी तरह एक और हदीस है तिर्मिज़ी में 2016 नंबर पर, हज़रत अब्दुल्ला अल-जदली बयान करते हैं कि सअल तो आयशा तान खुल्क रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने अम्मा आयशा रदियल्लाहु ताला अन्हा से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक के बारे में सवाल किया। फ़कालत लम यकुन फाहिशन वला मुतफहिशन वला सखाबन फिल अस्वाकी
वला यजज़ी बिस्सय्यति सय्यिअह वलाकिन याफू व यस्फह। फरमाती हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ना तो बेहया हैं और ना बदकलामी करने वाले हैं। बेहयाई भी आपके करीब से नहीं गुज़रती और इसी तरह बदकलामी भी आप नहीं फरमाते, और बाज़ार में चीखते भी नहीं हैं, बाज़ार में चीखने चिल्लाने का काम भी नहीं करते हैं, और बुराई का बदला बुराई से नहीं देते थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बुराई का बदला बुराई से नहीं देते, बल्कि माफ़ फरमा देते और दरगुज़र फरमा देते। ये है सीरत व किरदार मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, कि बुराई का बदला बुराई से नहीं देते थे। ऐसी शख्सियत जिसका ये किरदार हो, जिसका ये उस्वा हसना हो, आज लोग उस पर तनकीद करते हैं और उसकी तौहीन करते हैं। कितनी बड़ी बदनसीबी है उन लोगों की। इसी तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अन मसरूकिन रज़ियल्लाहु अन्हु क़ाल कुन्ना जुलूसन मा अब्दुल्लाह इब्ने अमरिन युहद्दिसुना इज़ क़ाल लम यकुन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फाहिशन वला मुतफहिशन व इन्नहु काना यकूल इन खियारकुम अहासिनुकुम अखलाका। रवाहुल बुखारी, बुखारी में 6035 नंबर पर यह हदीस है। फरमाते हैं हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने अम्र, हज़रत मसरूक बयान करते हैं कि हम लोग बैठे हुए थे हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने अम्र के पास, वो हमसे बातें कर रहे थे। इसी दौरान उन्होंने बयान किया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम न तो बदगो थे, यानी न बदकलामी फरमाते थे और न बदज़बानी करते थे, बल्कि आपने फरमाया तुम में सबसे ज़्यादा बेहतर वो है जिसके अखलाक सबसे अच्छे हों। फरमाया तुम में सबसे बेहतर वो शख्स है जिसके अखलाक सबसे अच्छे हों। इसी तरह एक और हदीस तिर्मिज़ी में 1987 नंबर पर है, अन अबी ज़र रज़ियल्लाहु अन्हु قال قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم اتق الله حيثما كنت واتبع السيئه الحسنه تمحها وخالق الناس بخلق حسن। رسول الله صلى الله عليه وسلم ने फरमाया जहां भी रहो अल्लाह ताला से डरते रहो। बहुत छोटा सा जुमला है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यह खूबी और सिफत थी जो अल्लाह की तरफ से आपको अता की गई थी, कि आप जवामियुल कलिम थे। जवामियुल कलिम कहते हैं छोटे छोटे जुमलों में बड़ी बात बयान कर देने वाले, यानी जिसे कहा जाता है कि दरिया को कूजे में भर दिया है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम छोटे छोटे जुमले इरशाद फरमाते, लेकिन उनमें पूरी ज़िंदगी की इस्लाह का निज़ाम होता था। तो आपने फरमाया कि इत्तकिल्ला हैसुमा कुंता, तुम जहाँ भी रहो अल्लाह ताला से डरते रहो। यानी आप घर में हो, अकेले हो, अंधेरे में हो, उजाले में हो, दुकान पर हो, दफ्तर में हो, कहीं भी हो, दुनिया के किसी भी ठिकाने पर हो, कहीं घूमने फिरने के लिए निकले हो, सैर व तफरी के लिए निकले हो, या इबादत में मशगूल हो, मस्जिद में हो, अल्लाह से डरते रहो, अल्लाह से डरते रहो। ये खूबी अगर आज हमारे अंदर पैदा हो जाए तो क्या कहने हैं, क्या कहने हैं। हमारे अंदर से बेशुमार बुराइयां ख़त्म हो जाएंगी, बेहतरीन इंसान बन जाएंगे, बेहतरीन मुसलमान बन जाएंगे, अगर ये खूबी हमारे अंदर आ जाए। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अगर तुमसे कोई बुराई हो जाए, इंसान से कभी जाने अनजाने में बुराई हो जाती है, तो फरमाया फौरन कोई नेकी कर लिया करो जो बुराई को मिटा दे, फौरन कोई भलाई का काम, अच्छाई का काम कर लिया करो। इसके बाद फरमाया लोगों के साथ अच्छे अखलाक से पेश आओ, लोगों के साथ अच्छे अखलाक से पेश आओ। अच्छे अखलाक से पेश आना, इस पर बड़ी ताकीद की गई है, बहुत ज़ोर दिया गया है, और मुख्तलिफ अहादीस में और कुरान करीम की आयात भी हैं इस ताल्लुक़ से, बहुत कुछ बयान किया गया है। इसी तरह एक और हदीस है, हज़रत अबू उमामा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान फरमाते हैं, क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
अना ज़ईमुन बिबैतिन फी रबदिल जन्नह लिमन तरकल मिरा व इन काना मुहिक्कन व बिबैतिन फी वस्तिल जन्नह लिमन तरकल कज़िब व इन काना माज़िहन व बिबैतिन फी आलल जन्नह लिमन हसन खुलुका रवाहु अबू दाऊद। अबू दाऊद में 4800 नंबर पर यह रिवायत है। बहुत अहम हदीस है, बहुत अहम हदीस है हमारे मुआशरे के ताल्लुक से। फरमाते हैं जो हक पर होने के बावजूद झगड़ा छोड़ दे, मैं उसके लिए जन्नत के किनारे पर एक मकान की जमानत देता हूँ। हक पर होने के बावजूद झगड़ना छोड़ दे, लड़ाई को तर्क कर दे, ठीक है भाई नहीं झगड़ा नहीं करेंगे, मुकदमेबाजी नहीं करेंगे, कोर्ट कचहरी नहीं करेंगे, छोड़ दिया, तो फरमाया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, मैं जन्नत के किनारे उसके लिए एक मकान की ज़मानत देता हूँ। इसी के साथ आपने इरशाद फरमाया, जो शख्स मजाक में भी झूठ ना बोले, मैं उसके लिए जन्नत के बीच में, जन्नत के वस्त में एक घर की ज़मानत देता हूँ। मजाक में भी झूठ बोलना जुर्म है, इस्लाम इसकी इजाज़त नहीं देता। हकीकत में झूठ बोलना तो गुनाह कबीरा है और गुनाहों की माँ है, उम्मुल खबाइस है, लेकिन इस्लाम ने हमें मजाक में भी झूठ बोलने की इजाज़त नहीं दी है। तो फरमाया जो आदमी मजाक में भी झूठ ना बोले, मैं उसके लिए जन्नत के बीच में वस्त में एक घर की ज़मानत देता हूँ। इसके बाद इरशाद फरमाया, जिस आदमी के अखलाक अच्छे हों, जो आला तरीन अखलाक का हामिल है, मैं उसके लिए जन्नत के बुलंद तरीन हिस्से में एक घर की ज़मानत देता हूँ। तो ये हदीस हम अपने सामने रखें और अपने मुआशरे की और अपने आप की इस्लाह की फ़िक्र करें। यह हमारे नबी मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिदायत है, यह आपका इरशाद है, यह आपका फरमान है, और हम लोगों को बताएं कि हमारे नबी ने हमें इस तरह ज़िंदगी गुजारने की तालीम दी है, हमारे नबी ने हमें ये अखलाक सिखाए हैं, हमारे नबी ने हमें ये तहजीब सिखाई है, हमारे नबी ने हमें लोगों के साथ इस अंदाज में हुस्न सलूक की तालीम दी है, ये लोगों को बताने की ज़रूरत है। इसी तरह मेरे भाइयों, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वालिदैन के मकाम को बयान किया है, कुरान करीम में भी वालिदैन के मकाम को बयान किया गया है। उसी की शरह और तशरीह करते हुए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वालिदैन के हुकूक़ बयान किए हैं। एक हदीस इस सिलसिले में सही बुखारी में 5970 नंबर पर है, हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रदियल्लाहु ताला अन्हु रावी हैं, फरमाते हैं कि आपसे सवाल किया गया, अय्युल अमली अहब्बु इलल्लाह, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के नज़दीक सबसे महबूब तरीन अमल कौन सा आई? उसके बाद काला बिर्रुल वालिदैन, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया उसके बाद कौन सा अमल अल्लाह को पसंद है, फरमाया बिर्रुल वालिदैन, वालिदैन के साथ बेहतर सलूक करना, अच्छा बर्ताव करना, उनकी खिदमत करना, उनकी देखभाल करना और उनके साथ हर तरह के बेहतरीन मामलात को अंजाम देना। काला सुम्मा आई قال الجهاد في سبيل الله, फिर पूछा कि इसके बाद, आपने फरमाया الجهاد في سبيل الله, अल्लाह के रास्ते में जिहाद, अल्लाह ताला के रास्ते में जिहाद करना। अब आज के माहौल में लफ्ज़ जिहाद जब लोग सुनते हैं तो घबरा जाते हैं। आज भी आपने, आजकल आप सुनते होंगे खबरों में, एक फ़िरका परस्तों ने शोशा छोड़ दिया है लव जिहाद के नाम पर, हालांकि पार्लियामेंट में और दूसरे इदारों में एक भी रिकॉर्ड नहीं है, पूरे मुल्क में लव जिहाद का एक भी केस नहीं है, एक भी रिकॉर्ड नहीं है, ये रिकॉर्ड की बात है। बहरहाल, तो जिहाद कहते हैं बुराई के ख़िलाफ़ कोशिश करने को, बुराई मिटाने के ख़िलाफ़ जद्दोजहद का नाम जिहाद है। और इस्लाम में जिहाद के बड़े मराहिल हैं, जिहाद का ये माना हरगिज़ नहीं है कि बेगुनाहों को कत्ल किया जाए, जिहाद का हरगिज़ माना ये नहीं है कि कोई भी आदमी कानून अपने हाथ में ले ले, जिहाद का ये माना हरगिज़ नहीं है कि कोई भी आदमी सरफिरा हो जाए और किसी की भी जाकर जान मार दे, नहीं नहीं, ये जिहाद का माना नहीं है।
जिहाद तो आला तरीन अमल है, बुराई के खिलाफ कोशिश करना, जद्दोजहद करना, मेहनत करना, वो ज़बान से भी होता है, वो कलम से भी होता है, वो दिल से भी होता है। एक हदीस में मशहूर हदीस है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कि मन रहा मिनकुम मुनकरन फलयुगय्यिरहु बियदिह, तुम में से कोई शख्स जब भी किसी बुराई को देखे तो उसे अपने हाथ से मिटाए। व मन लम यस्तति फबिलिसानी, और अगर हाथ से मिटाने की ताकत नहीं है तो फिर ज़बान से उसको रोके। व मन लम यस्तति फबिकल्बी, और अगर ये भी ताकत नहीं है तो अपने दिल में उसको बुरा जाने। ये जिहाद है, और सबसे बड़ा जिहाद अपने नफ्स के साथ है, अपने आप के साथ है, कि इंसान अपनी ख्वाहिशात को तर्क करे, बुराई के रास्ते को छोड़े, अपने को अच्छाई के रास्ते पर लगाए। ये जिहाद है। तो इसलिए मेरे भाइयों, जिहाद का जो कॉन्सेप्ट इस्लाम में है उसको बड़ी बेदर्दी के साथ बदनाम करने की कोशिश की जा रही है। हम मुसलमानों की जिम्मेदारी है कि हम उसकी सही सूरत हाल लोगों के सामने रखें, सही कॉन्सेप्ट जो इस्लाम में है उसको हम लोगों के सामने रखें। इस्लाम तो एक जान के भी एहतराम की तालीम देता है, एक जान के कत्ल को सारी इंसानियत का कत्ल करार देता है। इसलिए मेरे भाइयों, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिदायत को हम अपने सामने रखें, अपने आप की इस्लाह करें और अपने भाइयों की इस्लाह करें, और गैरों तक ये पैगाम पहुँचाने की कोशिश करें कि हमारे नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहसिन इंसानियत हैं, सबसे बड़े इंसानियत के मोहसिन हैं। आपसे बड़ा मोहसिन दुनिया में न कोई आया है और न क़यामत तक आएगा। अल्लाह ताला हम सबको अपने नबी की सीरत की रोशनी में ज़िंदगी गुजारने की तौफीक अता फ़रमाए। अक़ूलु क़ौली हाज़ा वअस्तग़फिरुल्लाह ली वलकुम वलिसाइरिल मुस्लिमीन फ़स्तग़फिरूहु इन्नहु हुवल ग़फ़ूरुर रहीम।